पीछे हिंद महासागर है और इसमें आप से देख सकते हैं कितनी उछाल है। ओके, ये गतिशील है और इसी के सामने है स्पीड नहीं है। भाई मैं दिखाता हूँ आपको। दोनों में जो 1968 में जो तूफान आया था और उसका मंजर आज भी दिखता है। ये सब सारी बिल्डिंगें थी, सारी